आज मैं आपको बताने वाली हूँ 6 सुपर इफेक्टिव होम रेमेडीज टू कंट्रोल योर कफ। अगर आपको खांसी है तो ये 6 जो नुस्खे हैं वो बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे आपकी खांसी को कंट्रोल करने के लिए। फर्स्ट है हनी यानी कि शहद, इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होती है। सेकेंड है जिंजर, जिंजर में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती है। थर्ड टर्मरिक, टर्मरिक में भी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती है। आप जब भी खांसी हो तो रात को इसे गोल्डन मिल्क के रूप में ले सकते हैं। दूध में 1 टीस्पून टर्मरिक मिला के उससे पीने से भी आपको सोर थ्रोट में और कफ में बहुत आराम मिलेगा। फोर्थ जैगरी, जैगरी में एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी होती है जो कि सोर थ्रोट और चेस्ट कंजेशन में बहुत आराम देता है। फिफ्थ पेपरमिंट यानी कि पुदीना, पेपरमिंट के एसेंशियल ऑयल्स आते हैं जिनको आप स्टीम के थ्रू ले सकते हैं। एंड सिक्स जो है हमारा वो है स्टीम। आपको जब भी कफ एंड कोल्ड होता है